السلام علیکم دوستوں، میرا نام محمد آصف اور آج میں آپ کے ساتھ ہوں میڈیا سلیکٹ کا چیپٹر نمبر 4 کے ساتھ، جس کا ہمارا ٹاپک ہے ہاؤ ٹو یوز ڈفرینٹ ہینڈس اینڈ ادر تھنگس۔ اچھا، ڈفرینٹ ہینڈس تو میرے خیال سے آپ لوگوں کی سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ جس طرح رائٹنگ کے اور موومنٹ میں جو ہمارے ہینڈس یوز ہوتے ہیں وہ کس طرح کا، مطلب ڈفرینٹ ہینڈس، الگ الگ قسم کے ہینڈس یوز ہو رہے ہیں۔ ادر تھنگس سے بیسکلی آپ آج یہ سمجھ لیں کہ ادر تھنگس سے ہمارے ایڈوانس ٹول یہ وہ ٹولز ہیں جس میں ہمیں سارے ٹولز، آج میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا، آج ویڈیو آدھے گھنٹے کی بھی ہو سکتی ہے، ایک گھنٹے کی بھی ہو سکتی ہے، ڈیڑھ گھنٹے کی، کیونکہ ابھی میں ویڈیو بنا رہا ہوں، ابھی مجھے خود نہیں پتا کہ جب میں اس کو ڈسکرائب کرنے بیٹھوں گا تو ویڈیو میری کتنی لمبی جاتی ہے، کیونکہ آج میں آپ کو ان شاء اللہ سارے ٹولز اس میں بتا دوں گا۔ آپ یہ سمجھیں کہ اصل جو آپ کا کام شروع ہوا ہے وہ آپ کا اصل کام شروع ہوا ہے یہاں سے۔ اسٹارٹ میں تو ہمارے صرف مینیوز تھے، آپشنس تھے، ویڈیو کس طرح بنانی ہے، تو یہ ساری چیزیں۔ اچھا چلیں تو ہم اس کا اسٹارٹ کرتے ہیں، کیونکہ آج کا چیپٹر آئی تھنک لینگی جائے گا اور ابھی ٹائم بھی ایسا ہو رہا ہے، جس ٹائم پہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں کافی ٹائم ہو چکا ہے، تو چلیں اس کو اسٹارٹ کرتے ہیں تاکہ جلدی سے میں ویڈیو بھی کمپلیٹ کروں اور نیکسٹ چیپٹر بھی تیاری کروں۔ تو ٹھیک ہے، آج ہم اسٹارٹ کرتے ہیں۔ ہم یہاں تھے جو ہم نے لاسٹ ٹائم جو ہم نے یہ چیز ہم نے بنائی تھی، اپنی اسکرین ہم نے کمپلیٹ کی تھی، یہ کارو اس کے اوپر جو ہم بنا رہے تھے، ہمارے پاس ایک اسکرپٹ تھا۔ تو چلیں پہلے ہم اس کو کلیئر کرتے ہیں جو ہم نے لاسٹ بنائی تھی، کہ ابھی بھی وہی چیز ہے، کیونکہ میں نے لاسٹ ویڈیو کہیں اور ریکارڈ کی تھی، آج میں کہیں اور بیٹھ کے کر رہا ہوں، فائلس میں نے روز کی ہے۔ تو کلیئر کرتے ہیں اس کو، آئی تھنک اوکے یار، اوکے چیز ٹھیک ہے، ڈن ہو گیا یہ۔ اچھا تو اب ہم اس میں اسٹارٹ کرتے ہیں کہ ہمارے ڈفرینٹ ہینڈس ہم کس طرح سے ہم یوز کر سکتے ہیں۔ اچھا دیکھیں، اس میں جو ہماری پہلا ایلیمنٹ میں جو ہمارا ہینڈ یوز ہو رہا ہے، یہ ایک نارملی ہینڈ یوز ہو رہا ہے، نارملی اسکن ہے، کوئی زیادہ وائٹ نہیں ہے، زیادہ بلیک نہیں ہے، نارمل پین یوز ہو رہا ہے تینوں ایلیمنٹ کے اندر۔ تو اب اگر ہم اس کا ہینڈ چینج کرنا ہے تو ہمیں جس ایلیمنٹ کا ہمیں ہینڈ چینج کرنا ہے، تو اس میں سب سے پہلے ہم اس ایلیمنٹ کے اوپر ہم نے کلک کیا اور یہاں سے ہمارا چینج پراپرٹیز آف دس ایلیمنٹ۔ اب دیکھیں، چینج پراپرٹیز آف دس ایلیمنٹ، یہ آپ کی اس کے اندر ہی آپ کا سارا گیم ہے، لیکن یہ گیم ایسا ہے کہ آپ کو اس میں کھیلنا پڑے گا، بنا کھیلے آپ اس میں کچھ نہیں کر سکتے۔ دیکھیں، سب سے پہلے ہم آتے ہیں ڈفرینٹ ہینڈس کے اوپر آتے ہیں، یہ ہمارا سیٹ چینج اور ریموو دا ہینڈ ان یوز، جو کہ ہمارا ہینڈ یوز ہو رہا ہے وہ صرف اسی ایلیمنٹ کے اوپر ہوگا جس میں اس نے آگے لکھا ہوا ہے جسٹ فور دس ایلیمنٹ، صرف اس ایلیمنٹ کے اوپر ہوگا، سارا ایلیمنٹ کے اوپر نہیں ہوگا، کیونکہ اس کا جو ابھی ہینڈ چل رہا ہے وہ ڈیفالٹ ہینڈ وہ سب کے ساتھ ایک جیسا ہی دے گا۔ اگر ہم چاہ رہے ہیں کہ نہیں یار، ایک میں جو ہے ڈفرینٹ ہو، ایک میں ڈفرینٹ ہو، تو وہ ڈفرینٹ کس طریقے سے ہوتا ہے یہ بھی میں آپ کو بھی بتاتا ہوں۔ پہلے ہم اس ایلیمنٹ کا ہم نے اس ہینڈ کے اوپر کلک کیا، اب دیکھیں اس نے آپ کو یہاں پہ یہ سارا ہینڈ دے دیے، یہ رائٹ سائڈ سے لکھ رہا ہے، یہ لیفٹ سائڈ لیفٹی ہے، یہ بلینک ہے، اس میں کچھ بھی نہیں ہے، اس میں صرف آپ کا ٹیکسٹ آٹو لکھا جائے گا۔ اس میں الگ الگ سارے اس نے ہمیں دیے ہوئے، دیکھیں اس نے اس کے اندر جو ہے ایک برش پکڑا ہوا ہے چھوٹا سا، اس میں اس نے ڈسٹر پکڑا ہوا ہے، اس میں سنگل فنگر ہے جو ہماری امیجز کے لیے زیادہ تر یوز ہوتی ہیں، کیونکہ جو صرف ہینڈز ہیں ہمارے، دیکھیں اس میں پین نہیں ہے، اس میں پین نہیں ہے، اس میں پین نہیں ہے، یہ ہمارے صرف جو ہوتے ہیں امیجز کے لیے زیادہ تر یوز ہوتے ہیں، ٹیکسٹ میں یوز ہم کر سکتے ہیں لیکن بہت ہی کم یوز ہوتے ہیں، وہ بھی میں آپ کو آگے بتاتا ہوں۔ دیکھیں ابھی اس میں ہم ہینڈز دیکھتے ہیں، ہمارے پاس اس میں کتنا ہینڈز ہے، یہ دیکھیں ہم نے اس کو آگے موو کیا، اب دیکھیں اس میں یہ لیڈی کا آ گیا، یہ گلاس آ گیا، تو مطلب گلاس کے دوسری طرف سے کوئی بندہ لکھ رہا ہے، سامنے آپ کے پاس ایک شیشہ ہے اور شیشے کی دوسری طرف سے بندہ لکھ رہا ہے، یہ دیکھیں بلیک ہینڈ آ گیا، یہ زیادہ تر یہ ان ہینڈس کی جو فرمائش ہوتی ہے نا، جو بلیک ہینڈ کی، یہ زیادہ تر ہوتی ہے آپ کے پاس اگر کوئی افریقہ کا اگر آپ کو اس میں کلائنٹ آیا ہے تو وہ کرے گا، کیونکہ آپ لوگوں کو پتا ہے ان کی اسکن بلیک ہے، تو وہ زیادہ تر پریفر کرتے ہیں کہ یار ان کی کنٹری کے حساب سے ویڈیو بنے جس میں بلیک ہینڈ ہو
ब्लैक कार्टून हो, मतलब ब्लैक कार्टून से मतलब ब्लैक एंड व्हाइट नहीं, जिनकी स्किन ब्लैक हो। ये देखिए ये भी ब्लैक है। अच्छा ये सिर्फ पेन है, ये सिर्फ आपका एक पेन आएगा वो राइट करेगा और निकल जाएगा आगे। इसमें देखें अलग अलग किस्म के, इसमें इसने मार्कर यूज किए हुए हैं, कलरफुल मार्कर इसने यूज किए हुए हैं, और इसमें इसने व्हाइट बोर्ड मार्कर इसने यूज किया हुआ है। ये सारे एलिमेंट्स आपके देखें इसने यहाँ पे दिए हैं। ये सिर्फ हैंड्स हैं जो मैंने आपको बताया कि सिर्फ इमेजेस के लिए ज्यादातर यूज होते हैं। अभी देखिए ये इसने एक पाँव भी बना के दिया, ये पाँव से लिखेगा आपको मैं बताता हूँ। देखिए हमने इस पर क्लिक किया, ये इसने देखे अभी आपको दिखाएगा, रिव्यू दिखाएगा कि ये नहीं, अगर पाँव से कौन लिखता है, लेकिन बस इसने दिया हुआ है। क्योंकि बस क्लाइंट्स पागल होते हैं, क्लाइंट्स अगर आ जाते हैं तो क्लाइंट्स होते हैं पागल। उन लोगों को नहीं पता कि करना क्या है, बस वो चाहते हैं कि हमारा काम होता है जैसा हम चाह रहे हैं वैसा हमें जो है ना हमारा बायर हमें हमारा सेलर हमें बना के दे, जो सील कर रहा है वीडियो उसको जो वो हमें बना के दे। अब मेरे हिसाब से तो किसी में यूज़ नहीं होता, तो इसको हमने कैंसिल किया यहाँ से और हम यहाँ से यूज़ कर लेते हैं। यहाँ से ये पेंसिल हम यूज़ कर लेते हैं। ये देखें ये इसने प्रीव्यू दे दिया, मेरे हिसाब से ये अच्छा है। ये देखें यहाँ से हमने इसको क्लिक किया और यहाँ से हमने ओके कर दिया। अब हमारा जो हमने जो पेंसिल वाला जो हमने हैंड जो हमने सेलेक्ट किया है वो सिर्फ इसी में ही है और किसी में नहीं है, ठीक है। हमने इसको यहाँ से क्लिक किया, हमने इसको ये देखें पेंसिल वाला हाथ आ गया, अब यहाँ से फिर दूसरा हाथ आ गया। अब आप लोग कह रहे हैं इसका हाथ कट रहा है, उसके हाथ की पोजीशन ही इतनी ऊपर है कि अगर मैं आपको ये दिखाऊं, मैं अगर इसको यहाँ से छोटा करके पहले मैं इसको इतना सेट कर दूँ ताकि आप लोगों को भी आइडिया हो। अब ये देखो इसके हाथ की पोजीशन ही ऐसी है कि उसका हाथ कटेगा पूरा हाथ नहीं आएगा। अब आप चाह रहे हैं इसका पूरा हाथ आ जाए तो अच्छा, जो अभी मैं कैमरे की सेटिंग कर रहा हूँ ये भी सिर्फ मैं अपने लिए कर रहा हूँ, आप लोगों के लिए भी कुछ भी नहीं कर रहा, इसके ऊपर आप अभी तवज्जो नहीं दीजिएगा। मैं जो चीज़ अभी आपको समझाना चाह रहा हूँ अगर आप उसको कर लेंगे अभी, क्योंकि तो जो चीज़ मैं आपको समझा रहा हूँ ना अगर आप इसके ऊपर अगर आप अभी चलेंगे तो आगे आपको सारे एलिमेंट्स सारे ऑप्शन मैं आपको बताता रहूँगा। क्योंकि अभी मुझे तो वीडियो बनाने के लिए सारे एलिमेंट्स और सारे टूल्स यूज़ करने ही पड़े आप लोगों को समझाने के लिए। हम हैंड पे गए, यहाँ से हमने कहा नहीं यार। अब देखिए जब हमारा हैंड सेलेक्ट हमने कर लिया, करंट हैंड इसमें बता दिया, हमने इसको किया डिलीट, यहाँ से हम दोबारा हैंड में गए, इसने मैं सारे हैंड दे दिए। जब हम चाह रहे हैं कि अच्छा सा हैंड आ जाए, अच्छा सा हाथ बना हुआ आ जाए। इसमें एक था कि कलरफुल इसमें था ना, तो इसमें कलरफुल मार्कर इसमें अपने हाथ में, इस तरह देखिए इसमें अपना ऑरेंज मार्कर है, एक इसमें आई थिंक ग्रीन भी है। अब ग्रीन देखें इसमें सिर्फ सिंपल एक मार्कर है तो उससे सिंपल मार्कर चलेगा, अब मार्कर वैसे तो चल नहीं सकता। ये ज़्यादातर कार्टून टाइप की वीडियोस होती है, क्योंकि ये भी हमारी कार्टून टाइप है लेकिन इतनी कार्टून नहीं है। अच्छा हमने इसके अंदर एक हमने ये हाथ हमने सेलेक्ट कर दिया इसका, ये इसको अभी इम्पोर्ट कर रहा है इस वीडियो के लिए, इस एलिमेंट के लिए। इसने क्या किया, हमने यहाँ से इसको सेलेक्ट किया और यहाँ से इसको ओके कर दिया। अगेन हमने इसको प्ले किया, ठीक है। इसकी देखिए इस हैंड की जो पोजीशन थी तो वो राइट साइड से थी और जो बाकी दूसरा हैंड है वो बॉटम से था, तो मतलब वो पूरा हाथ दिखा रहा है बॉटम से और वो राइट से था, राइट से हुआ तो वो टॉप पे भी जा रहा है और राइट पे भी है तो वो कट रहा है। अच्छा अब हम चाह रहे हैं कि इसमें अगर हम इसको चेंज किया, हमने यहाँ से हमने वही वाला ले लिया जिसमें इसने ऑरेंज मार्कर अपने हाथ में पकड़ा हुआ था, इसको हमने इंपोर्ट किया।
हमारा इम्पोर्ट हो गया है, यहाँ से हमने इसको पिक किया और यहाँ से हमने इसको प्ले कर दिया। अभी देखो अभी नहीं आइए, कलरफुल हो गया, अच्छा सा हो गया, तो ये आपका अच्छा सा एक हैंड हो गया, आपकी इमेज ही है। और अब इमेज के लिए आप क्या करेंगे, इमेज के लिए आप यहाँ से गए, यहाँ से आपने ये आपने पूरा फिर सेलेक्ट किया और अभी आप लोग सिर्फ हाथ के ऊपर तवज्जो दें, जो मैं आपको कह रहा हूँ। अगेन मूव वाले ऑप्शन पे अभी आप भूल जाए मूव का ऑप्शन, ये देखो। अब हम इसके स्टार्ट से इसको हम पूरी वीडियो देखते हैं। ये राइट साइड वाला हैंड आया, ये बॉटम से आया ऑरेंज मार्कर के साथ, और ये बॉटम से इमेज है हमारी एक फिंगर के साथ। हम इसको चेंज कर सकते हैं, हम यहाँ से हम चाह रहे हैं कि टू फिंगर के साथ आ जाए या थ्री फिंगर के साथ आ जाए, पूरे हाथ के साथ आ जाए। देखिए ये पूरे हाथ दे दिए इसको, ये टू फिंगर है, ये फोर फिंगर है, ये फाइव फिंगर है, ये थ्री फिंगर है, ये टू हैंड है। तो वैसे कि इसमें अमूमन जो यूज़ होते हैं वो सिंगल यूज़ होती है, जो मैं यूज़ करता हूँ, क्योंकि मैं आपको बता रहा हूँ अपना एक्सपीरियंस जो मैं यूज़ करता हूँ, जिससे मेरे क्लाइंट खुश हैं। अब आपके क्लाइंट्स की क्या रिक्वायरमेंट्स होती है, आपके क्लाइंट क्या मांगते हैं, वो डिपेंड करता है क्लाइंट के ऊपर। अब जो मेरे क्लाइंट को, मैं अपने क्लाइंट को सिंगल भी बताई, सिंगल फिंगर के साथ भी बताई, थ्री फिंगर के साथ बताई, फुल हैंड के साथ भी बताई, टू फिंगर के साथ। क्लाइंट कहता है नहीं, सिंगल हैंड हो या सिंगल फिंगर हो या थ्री फिंगर हो, हमने कहा चले थ्री फिंगर, ओके थ्री फिंगर हमने इसको सेलेक्ट किया और यहाँ से ओके करके हमने इसको ओके कर दिया। अगेन इसको प्ले के लिए देखो, थ्री फिंगर के साथ आ गए। ठीक है, तो ये था हमारा हैंड्स, हमें किस तरह हमें यूज़ करने हैं। अब टेक्स्ट के ऊपर भी आप हैंड यूज़ कर सकते हैं। अब जिस तरह देखें ये टेक्स्ट है, अब टेक्स्ट के ऊपर हैंड यूज़ करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपने यहाँ से गए, आपने यहाँ से हैंड आपने अपना सेलेक्ट किया, जो मूव वाला जो हैंड है जिस तरह इमेज में आया, इसी तरह आपने है। हाँ यहाँ से हम आ गए सिंगल फिंगर में, इसकी सेलेक्ट की, ओके किया। अब आप ये देखें जब ये आएगा तो ये बॉटम से आया, बॉटम से ये आ गया, यहाँ से ये फिंगर आ गया। अगेन हम इसको प्ले करते हैं, ये बॉटम से लेके इसको मूव करता हुआ लेके आया, यहाँ से इमेज मूव करता हुआ लेके आया। तो इस तरह से हम जो है अपने डिफरेंट हैंड्स यूज कर सकते हैं कि राइटिंग के लिए, अगर हमें क्योंकि देखें जो राइटिंग में जो हमने हैंड यूज़ किया है, जो मूव हो गया है, जो बॉटम से आया, वो बेसिकली इतनी छोटी राइटिंग में मैं यूज़ नहीं करता। मैं कब यूज़ करता हूँ, जब एक पूरा पैराग्राफ होता है, लाइक तीन चार लाइन्स में होता है। अब जब मैं तीन चार लाइन्स में जब मैं उसको मूव अगर मैं उसको राइट करने बैठूँगा तो ऑलमोस्ट मेरे जो है 15 से 20 सेकेंड ले लेता है। जो अब मुझे वीडियो बनानी है 1 मिनट की और 15 से 20 सेकंड को उससे मैंने एक पैराग्राफ के अंदर ले लिया। जब उसने एक पैराग्राफ में 15 से 20 सेकंड ले लिए तो मेरे पास लास्ट में बचते हैं 40 से 45 सेकंड। 40 से 45 सेकंड में मेरी वीडियो कंप्लीट करना इम्पॉसिबल है, क्योंकि उसका कॉन्टेंट ही इतना है। तो मैं क्या करता हूँ, पूरा पैराग्राफ मैंने राइट किया और उसका मैंने मूवमेंट का टाइम मैंने सेट किया, जिस तरह इसका 3 सेकंड हुआ है, इसलिए 3 सेकंड में ये हाथ जो है बॉटम से ऊपर टॉप पर लेके आया। मैं इसको यहाँ से टाइम सेट कर देता हूँ 1.5 सेकंड, 1.5 सेकंड के बाद मैंने इसको प्ले किया, अभी देखिए थोड़ी स्पीड में आया यहाँ से। ये मैं इसको जितना मैं इसको टाइम में इसको ज़्यादा करता रहूँगा वो इतना स्लो आता रहेगा। 5 सेकंड किया, ये देखो सोचते सोचते आ रहा। अब जब मैं पैराग्राफ, जब फ़ायदा किया अगर मैं पैराग्राफ को भी अगर मैं इतने सोचते सोचते ऊपर करूँ, इससे ज़्यादातर जो पैराग्राफ होता है उसको मैं 1.5 से 2 मिनट का टाइम रखता हूँ। ये देखिए 1.5 मिनट का टाइम रखा, ओके, परफेक्ट टाइमिंग के साथ हमारा ऊपर आया, इमेज भी हमारी टाइम पे आ गई। इमेज देखिए, इमेज भी 1.5 सेकंड पर होगी, इमेज भी ज़्यादा नहीं है, इमेज भी 1.5 सेकंड के ऊपर होगी। तो आई थिंक अब हैंड्स वाला तो हमारा जो ऑप्शन है वो हमारा फाइनल हो गया और आप लोगों को इंशाल्लाह समझ में भी आया होगा। अब हम इसके ऊपर जाते हैं दूसरी चीज़ के ऊपर, मूवमेंट के ऊपर। सबसे पहले है मूवमेंट।
मूवमेंट हमारे किसमें यूज होता है? मूवमेंट हमारा जो यूज होता है जिसमें हमारी इमेज, जिस तरह ही आपने देखा कि कार आपकी मूव होते हुए ऊपर आई है, ये बेसिकली कहलाता है मूवमेंट। अब मूवमेंट में भी जो है हमारे पास, वैसे तो इसके अंदर तीन ऑप्शन है, लेकिन अगर थोड़ा सा दिमाग लड़ाए ना हम, तो इसके अंदर हम बहुत सारे ऑप्शन अपने बना सकते हैं। वो किस तरह, चले अब इसके ऊपर हम ट्राई करते हैं। अब हमें इमेज को अगर हमें मूव करना है, हम यहाँ पे रहे, देखिए ये आपका जो ऑप्शन है, देखिए एक तो ये है ड्रॉ का, जिसमें इसने हमारी इमेज ड्रॉ की थी, ये देखें अगर यहाँ पे पेन का टूल होता तो इसने इमेज ड्रॉ की होती। अब हम चाह रहे हैं कि ये ड्रॉ नहीं करे और इसको ये मूव करते हुए ले गया। अब देखिए ये मूव के हमने ऑप्शन पे अगर हमने क्लिक किया, यहाँ पे इसने अलग अलग हमें पोजिशन बता दी। ये हो गया हमारा लेफ्ट बॉटम, सॉरी लेफ्ट टॉप हो गया, ये टॉप हो गया, ये राइट टॉप हो गया, ये राइट साइड हो गया, ये लेफ्ट साइड हो गया, ये लेफ्ट बॉटम हो गया, ये बॉटम हो गया और ये राइट बॉटम हो गया। अब हमने अभी इसको ये सेलेक्ट किया हुआ है, हम चाह रहे हैं ये इमेज जो है ऊपर से लिखा हुआ है, हमने इसके ऊपर क्लिक किया, यहाँ से ओके किया और प्ले कर दिया, ये इमेज ऊपर से लेके आ गया। अब जब ये ऊपर से लेके आया तो बीच में आप देखेंगे कि टेक्स्ट कट भी रहा है, बीच में हाथ भी आ रहा है, ये देखें हमने इसको प्ले किया और ये देखें टैक्स हमारा पीछे कटता हुआ है। तो हम कह रहे हैं यार ये अच्छा नहीं है, चलो इसको हम जो है राइट बटन से कर लेते हैं। राइट बटन पे क्लिक किया, प्ले किया, ओके किया और यहाँ से प्ले किया, ये देखो ये आ गया। यहाँ से हम फिर गए, हमने इसको लेफ्ट बटन पे कर लिया, ओके किया, प्ले किया, डन। अब हम चाह रहे हैं कि इमेज जो है इसमें खुद आए बिना हाथ के, वो कैसे हुआ? हमने यहाँ पे गए, हमने यहाँ से इसकी पोजीशन सेलेक्ट कर ली कि ये हो गया हमारा लेफ्ट बॉटम। हम दोबारा हाथ के ऊपर गए, यहाँ से हमने नया हाथ हमने सेलेक्ट करने के लिए क्लिक किया। अब देखिए ये जो है ब्लैंक, इसका मतलब ये कोई हाथ नहीं है, सिर्फ ब्लैंक है। इसके ऊपर क्लिक किया, ये देखिए ये आ गई, ओके किया, ओके किया और अगेन हमने इसको क्लिक कर दिया। आई थिंक कोई इशू हुआ है इसके अंदर, एक सेकेंड। यहाँ से हम दोबारा गए, दोबारा गए, अच्छा वो आई थिंक कोई इश्यू आया हुआ था जिसकी वजह से ये नहीं हुआ। देखो हमने प्ले किया, डायरेक्ट इमेज आ गए, ये डायरेक्ट इमेज आ गए। हम इसको किसी भी पोजीशन पे हम इसको सेट कर सकते हैं, राइट साइड पे किया, ओके किया, प्ले किया। आई थिंक इस इमेज के साथ ही कोई इश्यू है जिसकी वजह से वो इसको ओके नहीं कर रहा है। आई थिंक किसी इसी इमेज के साथ ही कोई इश्यू है, ये देखें प्ले किया, ये राइट साइड से आ रहा है। अच्छा अब हम चाह रहे हैं कि यार ये था हमारा एक पहला ऑप्शन मूव के अंदर। अब हम चाह रहे हैं यार ये बड़े सिंपल तरीके से आ रही है, बस शराबत से आई, साइड में जाई और आके खड़ी हो गई। नहीं यार अब इसके अंदर थोड़ा सा जो है ना, इसको गंडा गोला जिस तरह हम खाते हैं ना, जिस तरह का अच्छा सा गंडा गोला बना हुआ, तो हम चाह रहे हैं यार ये अच्छे तरीके से ये आए मूव होते हुए। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास है स्मूथ इन, स्मूथ इन के अंदर क्या है, नॉर्मल तरीके से आई, ओके डन खत्म। लेकिन हम चाहते नहीं यार थोड़ा सा अच्छा स्टाइलिश है, यहाँ से हमने इसको चेंज किया, यहाँ पे आ गया गो टू फार। अच्छा गो टू फार क्या है, हमने गो टू फार पे क्लिक किया, इसको क्या हमने यहाँ से ओके, ओके करने के बाद यार मैं इसकी इमेज जो है मैं इसकी चेंज कर लेता हूँ थोड़ा, क्योंकि ये इमेज मुझे बार बार डिस्टर्ब कर रही है और मसला आ रहा है। हाँ भाई इस इमेज के साथ चाहे, अब हम आते हैं इसमें गो टू फार, यहाँ से हमारा राइट बटन सेलेक्ट हुआ हुआ है, यहाँ पे हम गए, हमने इसका हाथ सेलेक्ट कर दिया, कुछ नहीं चाहिए, इसको 1.5 सेकंड कर दिया, इसको हमने कर दिया 0.,
0.2, बल्कि नहीं इसको हमने ऐड एक सेकंड कर दिया और यहाँ से हमने इसको एक सेकंड दिया, इसको ओके किया। अब ये देखें, अब देखें गो टू फार में क्या हुआ, इमेज आपकी ऊपर गई, दोबारा रिटर्न आई और अपनी जगह पर फिक्स हो गई जहाँ हमारा कैमरा सेट था। ये देखो अगेन प्ले करते हैं, ये हमारा कैमरा यहाँ सेट था तो अपनी जगह पर फिर आ गया। तो ये थोड़ा सा जो है ना स्टाइलिश हो जाता है कि क्लाइंट को लगता है नहीं यार इसके पास कोई टेक्निक्स है, इसके पास कोई अच्छा सॉफ्टवेयर यूज कर रहा है कि जिसके पास इसके पास डिफरेंट एलिमेंट्स है, मूवमेंट के भी डिफरेंट ऑप्शन है, तो अलग अलग स्लाइड्स में अलग अलग ऑप्शन हम यूज़ करके उसको एक और अच्छी वीडियो बना सकते हैं। अच्छा अब हमारे पास ये दूसरा ऑप्शन, तीसरा ऑप्शन है हमारे पास, हमने यहाँ से क्लिक किया बाउंस इन, बाउंस बाउंस इन क्या है तो इसको भी देखते हैं, इसको ओके करते हैं और यहाँ से इसको प्ले करते हैं। ये देखिए जहाँ पे ये इमेज सेट हुई हुई है इस जगह पे, इससे ऊपर नहीं जाएगी, फिर रिटर्न जाके फिर आएगी, फिर रिटर्न जाके फिर अपनी जगह पे सेट हो जाएगी। ये देखें ये आई, ये देखें एक जिस तरह से बाउंस बॉल होती है ना, बाउंसिंग वाली बॉल होती है ना हमारी, कि जमीन पे मारी दो तीन मरतबा ऊपर नीचे हुई फिर जमीन पे आकर रुकी, इसी तरीके से ये कि बाउंस हुआ। ये देखो ये आपका ये हुआ, इस चीज को आप टेक्स्ट में यूज कर सकते हैं, जिस तरह ये हाथ था हमारा, हमने ये वाला हमारा टेक्स्ट था, यहाँ पे गए, यहाँ पे हमने मूव इन पे किया, इसको हमने गो टू फार कर दिया, इसका हाथ हमने यहाँ से डिलीट करके इसको भी हमने बिना हाथ कर दिया, इसको हमने ओके किया, इसको ओके किया। अच्छा यहाँ से हमने फिर प्ले किया, ये देखो ऊपर गई अपनी जगह जगह पर आकर सेट हो गई। अब देखें अब हम दोबारा यहाँ से स्टार्ट करते हैं, पहला हाथ इसने लिखा। बेसिकली मूवमेंट के जो हमारे जो ऑप्शन है, मूव के जो हमारा टूल्स है, वो वैसे कहाँ यूज होता है, एक तो इमेज से ज़्यादा अच्छा लगता है, दूसरा अगर आप इसको टेक्स्ट में यूज़ करते हैं, टेक्स्ट में आप इस सीजन में इसको यूज़ करते हैं, आपके पास टेक्स्ट ज़्यादा है, मतलब टेक्स्ट आपके पास अच्छा खासा आपके पास टेक्स्ट है ना, 300 वर्ड है, 300 वर्ड को आपको जो है ना 40 से 45 सेकंड में 50 सेकंड में कंप्लीट करना है, तो यार कैसे करोगे, आपको हर स्लाइड के बीच में आपको टाइम भी देना है कि क्लाइंट जो है मतलब आपका कस्टमर जो है उसको रीड करे जो कंटेंट आपका लिखा हुआ है, दूसरा क्लाइंट आपको फिर उसमें टाइम देना है, इमेजेस का टाइम देना है, हर एलिमेंट के बाद आपको थोड़ा सा टाइम देना है, तो यार 40-45 सेकंड मुश्किल होता है। तो मूवमेंट का बेसिकली जो हम ऑप्शन यूज़ करते हैं वो ज़्यादा कंटेंट में, अगर राइटिंग में यूज़ करते हैं, बाद होगा कम कंटेंट होता है, लेकिन क्लाइंट कहता है यार मुझे जो है ना विदाउट हैंड वाली चाहिए, बस विदाउट हैंड वाली हो, डायरेक्ट वीडियो हो, कोई हाथ वाथ नहीं है, बस वीडियो चलती रहे, तो हम उसमें फिर मूवमेंट वाला यूज़ करते हैं और हैंड को हम ब्लेंड कर देते हैं, जिस तरह देखिए हमारा टूल है, यहाँ दोबारा हैंड पे यहाँ पे आया, इसको डिलीट किया, इसको हमने यहाँ से ब्लेंड कर दिया। ओके ओके अब देखिए अब आपको भी वीडियो है, ये देखिए फोन पर टेक्स्ट आया लिखा, यहाँ से ये वो टू फार वाला था सेकंड और तीसरा बाउंस वाला था एलिमेंट, ये आपका हो गया। इसको आप कंप्लीट आपने कर लिया, इसको आपने यहाँ पर आपने इसको कंप्लीट कर लिया, कंप्लीट करने के बाद ये तो आपके मूव के आपके तीन ऑप्शन होगा। अब जो हमारा जो फोर्थ ऑप्शन है जो मूव का, वो मैं अब आपको बताता हूँ। अब अभी आप इस इमेज को भूल जाएं और अभी आप ये समझें कि आपका जो है कंटेंट लिखा हुआ है यहाँ सेंटर में, ठीक है, अभी आप समझें कि आपके पास ये इमेज है ही नहीं, अभी आपके पास कंटेंट लिखा हुआ है सेंटर में, आपने इसको एक अच्छा लुक देने के लिए नया लुक पूरी स्लाइड को आप मूव करोगे, मूव कैसे करेंगे, अब देखिए जो हमारा ये टाइम है, हमारी ये स्लाइड है सेकेंड स्लाइड, अब हमने यहाँ पे मैंने इसको कैमरा सेट कर दिया और इसका कैमरा हमने यहाँ सेट कर दिया। अच्छा एक चीज़ मैं आपको यहाँ क्लियर कर दूँ, अभी मैं जितने भी टूल्स आपको बता रहा हूँ अभी मैं आपको सिर्फ पहली स्लाइड पे बता रहा हूँ, क्योंकि अभी जो हम खेल रहे हैं वो एक ही स्लाइड पे मैं आपको सारे टूल्स सारे ऑप्शन क्लियर कर दूँगा, क्योंकि अगर मैं आपको वीडियो बनाते हुए अगर मैं आपको ज़्यादा टूल्स बताता रहूँगा
तो ये होगा कि आप इसमें थोड़ा सा उलझ सकते हो, जो होता है अमूमन के सामने वाले को जब समझा रहे हो अलग अलग स्लाइड्स पे, जब हम मूव करते हुए जाएंगे तो उसमें आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो सकते हो। हम सारे टूल्स पूरी वीडियो पे भी यूज करेंगे, जो मेरे पास पूरा स्क्रिप्ट लिखा हुआ है वो हम कब करेंगे, जब हम सारे इन टूल्स से फारिग हो जाएंगे। उसके बाद एक हमारी आप लोगों के लिए मैं अनाउंस कर देता हूँ कि एक आखिर में एक वीडियो में और बनाऊंगा, जिसमें सिर्फ एक हम पूरा स्क्रिप्ट लेंगे, जो हमारे पास का स्क्रिप्ट है, उस स्क्रिप्ट के साथ हम सारे टूल्स के साथ हम वीडियो क्रिएट करेंगे। वो मैं आपको बनाना बताऊंगा आराम से, जब ये सारे टूल्स हमारे क्लियर हो जाएंगे उसके बाद। तो आई थिंक उमर भाई को भी ये बात नहीं मालूम, तो उमर भाई सॉरी कि मैंने आपको विदाउट इन्फॉर्म किया, मैंने अनाउंस कर दिया कि चले, थोड़ा सा मोटिवेशन भी हो जाती है। तो इसके लिए आप मुझसे जो है कॉल पर रब्ता कर लीजिएगा माजरत के साथ। तो चलें, ये तो मैंने उमर भाई को एक रिकॉर्डेड मैसेज दे दिया, तो अब हम इसको देखते हैं कि यहाँ पर हमारे पास ये दो स्लाइड्स हैं, दो हमारे पास एलिमेंट है, ठीक है, दो एलिमेंट है। अब हम चाह रहे हैं इसमें इमेज भी आएगी ना, तो इमेज के लिए हम क्या करेंगे, तो हमारा पहला एलिमेंट तो हमारा सेट है, ये देखिए फोटो आया, ये भी आ गया, दो हमारे एलिमेंट होगा। अब तो हम चाह रहे हैं इसमें इमेज भी है, इमेज के लिए अब हम क्या करेंगे, इसको हम पहले जाएंगे इस ऑप्शन पे जाएंगे, यहाँ से ये टाइम भी सेट है, यहाँ से इसका एलिमेंट के बाद का जो टाइम है ये कितना टाइम वो स्टॉप रहे, जो 2 सेकेंड ऑफ है। अब जो ये जो हमारा ऑप्शन था ट्रांसिशन, ट्रांसिशन में हमारा बेसिकली क्या होता है, किसी चीज़ को मूव करते हुए का टाइम, मतलब अगर एक चीज़ अगर मूव हो रही है ना, जिस तरह एक स्लाइड से दूसरी स्लाइड्स में जा रहे, तो जाहिर पर तो मूव हो के जाएगी, तो उसमें कितना टाइम लगता है, बेसिकली ये ऑप्शन हमारा उसमें यूज होता है। अब इसको हम एक सिंगल स्लाइड पर भी यूज कर सकते हैं, जरूरी नहीं है कि एक स्लाइड से दूसरी स्लाइड पर मूव करते हुए हम इसको करें, हम इसको एक ही स्लाइड को भी हम मूव जब हमें करना होता है जूम इन आउट, बेसिकली ये जूम इन और आउट के लिए काम होता है, और एक स्लाइड से दूसरी स्लाइड पर मूव करने के लिए। अच्छा, अब हमने इसका जो बेसिकली जो टाइम जो मैक्सिमम टाइम जो मैं रखता हूँ और रिकमेंड भी मैं यही करता हूँ कि इसको 1 सेकेंड बहुत है, 1 सेकेंड में ये मूव हो जाए, हमने इसको ये किया ओके किया, ठीक है। अब हमारी दो एलिमेंट हमारे ओके हो गए, अब हमें करनी है इमेज को सेट, जो हमारी इमेज हमें सेट करनी है वो हम कैसे करेंगे, हमने इसको यहाँ से किया जूम आउट, एक एक जूम आउट करके हमने यहाँ पे क्लिक किया और हम स्क्रीन को ले गए यहाँ से ऊपर ऊपर ले गए। अब यहाँ पे हम आए, यहाँ पे हमने अपनी इमेज को सेट किया ओके हो गए, और यहाँ पे हम गए इसका 1.5 सेकेंड का टाइम, ठीक है, यहाँ पे 1 मिनट के अंदर स्लाइड यहाँ पे ख़त्म हो जाएगी, 3 एलिमेंट के बाद स्लाइड हमारी हमने एंड कर दी, तो ये ठीक है, और नेक्स्ट स्लाइड पर मूव करने के लिए 1 सेकेंड में वो मूव हो, यहाँ से हमने इसको ओके कर दिया। अब आप ये मूव का अब आप ये कमाल देखें, यहाँ से हमने ये इसने एक एलिमेंट हो गया, ये दूसरा एलिमेंट हो गया, अब ये देखिए जूम आउट हुआ, जूम आउट होने के बाद अब हमें लग रहा है, अगर आपको लग रहा है थोड़ा सा तेज है, इसको आपने कर दिया 1.5 सेकेंड ओके। हम इसको दूसरी एलिमेंट से स्टार्ट करते हैं, अभी भी ये बहुत तेज हो गया, तो आई थिंक हम इसको जो है 2-2.5 सेकेंड करके देखते हैं, ये देखिए थोड़ा स्लो हो गया। अब ये तो अब आपके एलिमेंट्स के ऊपर है कि आपके एलिमेंट्स के हिसाब से मूव होते हैं, बेसिकली जो मैंने आपको 1 सेकेंड बताया वो मैं जो यूज करता हूँ एक स्लाइड से दूसरी स्लाइड पर मूव करने के लिए। अब यहाँ पे जो टाइम है, अब आपने कितना जूम आउट किया उसको कितना ऊपर लेके गए वो तो फिर आप उसको उस हिसाब से टाइमिंग आप उसको सेट करते रहें, 0.5 सेकेंड आप उसको इंक्रीज करते हैं और आप उसको चेक करते हैं कि यार क्या चीज़ है। ये हो गया, ये देखें और स्लो हुआ, ये हमारा। अब हमारे पास टोटल हमने मूव के लिए मैंने आपको ऑप्शन बताए वो 4 बताए, एक तो था हमारा मूव का ऑप्शन था हमारा, एक था हमारा स्मूथिंग था, एक था हमारा गो टू फार, और तीसरा था हमारा बाउंसिंग, और चौथा एलिमेंट ये था ट्रांसिशन के साथ।
जो मैंने आपको बताया, ये बेसिकली मूव में ही काउंट होता है। हालांकि ये मूव है नहीं, लेकिन काउंट मूव में होता है, क्योंकि पूरा पूरी स्लाइड आपकी जो है जूम आउट होती है और मूव होती है। एक जगह से आपकी सेंटर से आपके टॉप पे जाती है, या आप उसको बॉटम पे लेके आते हो, और आप उसको बॉटम पे भी इस तरह लेके आ सकते हो, जिस तरह टॉप पे गए इस तरह बॉटम पे, और आपने ऊपर आपने इसकी इमेज लगा दी। तो हमारा दूसरा टूल भी हमारा क्लियर हुआ यहाँ पर के, सॉरी, हमारा दूसरा टूल भी हमारे यहाँ पे क्लियर हुआ कि हमने इसको जो है मूव के जो हमने जो ऑप्शन हमने जो यूज किए। अच्छा, अब हम दोबारा आते हैं फर्स्ट पे, यहाँ से चेन प्रॉपर्टीज में गए। अच्छा, अब ये तो है आपका के ओनली ड्रॉ, ठीक है। अब ये ड्रॉ बैक बैकवर्ड्स, अब इसमें क्या है, अब इसमें आप जो है उर्दू भी लिख सकते हैं, इसमें आप जो है चाइनीज भी लिख सकते हैं। अब आपको नहीं पता, अब उर्दू हमारी स्टार्ट होती है राइट हैंड से और इंग्लिश स्टार्ट होती है लेफ्ट हैंड से। अगर मैं उर्दू लिखता हूँ तो उर्दू लिखने के बाद मुझे यहाँ पे, इसको मैंने यहाँ पे ड्रॉ बैक पे क्लिक किया और इसको मैंने ओके कर दिया। अब जब मैं इसको प्ले करूँगा तो ये मेरा लेफ्ट के बजाय राइट साइड से स्टार्ट होगा, ये देखें। अब जब उर्दू होगी, जब मैंने यहाँ पे उर्दू लिखी भी होगी तो उर्दू मेरी यहाँ से स्टार्ट होगी। अब मैं जिस लैंग्वेज में काम करता हूँ वो लैंग्वेज स्टार्ट होती है लेफ्ट साइड से, तो मेरी जितनी भी ऑलमोस्ट वीडियोज होती हैं वो मैं बैकवर्ड पर मुझे क्लिक करना पड़ता है, क्योंकि वो लेफ्ट साइड से स्टार्ट होती है वो लैंग्वेज। तो यहाँ से अभी हमारी इंग्लिश है राइट साइड से स्टार्ट, सॉरी लेफ्ट साइड से स्टार्ट होती है, तो हमने इसको यहाँ से चेक, हमने इसको हटा दिया। अच्छा, अब ये आपका है कि ये आपका भी 100% सॉलिड है, मतलब इसका कलर फुल कलर है। फुल कलर के बाद आपने यहाँ से आप इसको थोड़ा सा आप इसको लाइट कर सकते हैं, ये देखें यहाँ से आप प्रीव्यू में आप देखें बिल्कुल गायब हो गए। यहाँ पे आप इसको देखें, ये आपका जिस तरह वाटर मार्क होता है इस तरह ये हमारा काउंट होता रहेगा। ये कलर हमारा बेसिकली होता है सॉलिड, हमने इसको 80% किया, इसको ओके किया, ये देखें कलर लाइट हो गया। आप इसको कलर डार्क कर सकते हैं, लाइट कर सकते हैं, तो ये हमारा बेसिकली कलर के लिए होता है सॉलिड। अच्छा, ये आपका है गैप, आपका जो पूरा एक वर्ड लिखा हुआ है, वर्ड के बाद एक स्पेस आप देते हैं, लेकिन जो वर्ड है उसमें अगर आपको गेट देना है, आपने वन दे दिया, आपने यहाँ से इसको, आपने यहाँ से इसको कर दिया 20, 20, सॉरी 20 कर दिया। 20 करने के बाद आपने ये किया, ये देखिए आपके वर्ड में गैप आ गया और आपका वर्ड बाहर निकल गया। तो ये हम थोड़ा सा गेप दे सकते हैं, लाइक 1 2 दे सकते हैं थोड़ा सा स्टाइलिश बनाने के लिए, क्योंकि बाद वक्त हमारे फॉन्ट ऐसे होते हैं जो बिल्कुल आपस में मिले हुए होते हैं। अच्छा, माइनस भी हम इसको कर सकते हैं, माइनस में क्या है और क्लोज हो जाएगा, ये देखिए प्रीव्यू में हमें दिखा रहा है हम यहाँ से। अच्छा, प्रीव्यू हम इसका यहाँ से चेक कर सकते हैं, ये देखिए ये इसने बिल्कुल गैप कम कर दिया, हमने यहाँ से इसको अगेन 0 कर दिया, ठीक है। अच्छा, अब ये जो है ये हमारा अलाइनमेंट है, कि आपको ये भी आपका है लेफ्ट अलाइन हुआ होगा, इसके ऊपर आपने क्लिक किया ये राइट हो गया, इसके ऊपर आपने क्लिक किया सॉरी सेंटर हो गया, और इसके ऊपर आपने क्लिक किया ये राइट हो गया। अभी आपका सिर्फ एक ही है, तो आपने इसको अगेन किया, आपने इसको, क्योंकि आपके जो पैराग्राफ लिखे हुए होते हैं 2 3 4 लाइन आपकी एक साथ लिखी हुई होती है, तो उसको आपको किस तरह अलाइन करना है वो इधर यहाँ से हो जाएगा इजीली। अच्छा, अब हमारे पास ये ऑप्शन है, इसमें क्या है, इसमें इसकी पूरी पोजीशन चेंज करता है। पोजीशन किस समय चेंज करेगा, देखिए जब मैं इसको प्लस पे लेके गया, ये देखें पोजीशन चेंज हो गई। आप इसको नॉर्मली भी आप इसको कर सकते हैं, और यहाँ से भी आप इसको इसकी पोजीशन चेंज कर सकते हैं। यहाँ से तो आपको आई थिंक समझ में आ गया होगा कि पोजीशन किस तरह चेंज होना है, यहाँ से आप आ गए और यहाँ से। अच्छा, आप आपको मैनुअली अगर आपको करनी है, मैनुअली करने के लिए आपको इसके सेंटर के ऊपर आपने क्लिक किया। अच्छा, तो आपको यहाँ से मैं बता रहा था कि मैनुअली हम यहाँ से किस तरह हम इसको इसकी पोजीशन चेंज कर सकते हैं। देखिए इसके सेंटर के ऊपर हमने क्लिक किया, सेंटर के ऊपर क्लिक करने के बाद हम यहाँ से अगर इसको मूव देखें, अगर हम कर रहे हैं
एक्सपीरियंस, इसकी पोजीशन चेंज हो रही है। मैं जिस तरह इसकी पोजीशन चेंज करनी है, आपने इसको इस तरीके से इसकी पोजीशन कर ली, यहाँ से आप इसको यहाँ लेके आ गए, ये आ गया, यहाँ पे आपने इसको इसकी भी पोजीशन अगर आप चेंज करते हैं तो ये इस तरीके से इजीली हो सकता है, कोई इसका इश्यू नहीं है। ठीक है, ये देखें, ये इसकी पूरी पोजीशन चेंज हो गई, ये यहाँ से इस तरीके से मूव हो गया। अब क्योंकि उसकी हमने पोजीशन चेंज कर दी तो वो ऊपर ही चला गया, तो उसकी दोबारा पोजीशन सेट करने के बाद इसको हमने यहाँ से दोबारा से बटन पर राइट कर दिया। अब अगेन हमने इसको प्ले किया, हमारा फिर वही चीज़ आ गई, वो ऊपर चला गया क्योंकि थोड़ा सा ऊपर हो गया था। यहाँ से हमने इसको अगेन हमने इसको नीचे करके प्ले किया, ठीक। अब हम दोबारा पहले पे आते हैं, पहले एलिमेंट के ऊपर आते हैं, चेन प्रॉपर्टीज पे जाते हैं, और आपके यहाँ के सारे ऑप्शंस आपके ओके हो गए सिवाय एक ही ऑप्शन की, मतलब आपका ये ऑप्शन डिसेबल है। ये ऑप्शन आपका अनेबल कैसे होगा, उसके लिए वो ऑप्शन आपका जो मॉर्फ का जो ऑप्शन है, ये कहलाता है मॉर्फ ऑप्शन, कि एक इमेज से दूसरी इमेज पे किस तरह से एक इमेज दूसरी इमेज पे कन्वर्ट होगी। तो वो बेसिकली इमेज के ऊपर यूज होता है, टेक्स्ट के ऊपर यूज नहीं होता। अब जिस तरह हमारी ये इमेज है, अब मैं चाह रहा हूँ इस इमेज के पास जो है मेरी दूसरी इमेज भी आ जाए, तो मैं यहाँ से फिर गया लाइब्रेरी में गया और मैंने ये कार मैंने सेलेक्ट की, इसको मैंने यहाँ, अब मैं चाह रहा हूँ कि इसके ऊपर ही आ जाए, मतलब ये हट के दूसरी आ जाए। तो मैंने ये दो कार में, एक कार के ऊपर मैंने दूसरी कार में सेलेक्ट की, यहाँ से मैं इसके ऑप्शन पे गया, यहाँ से मैंने इसको 1.5 सेकंड कर दिया, इसको 1 मिनट कर दिया और न्यू सिलेक्ट के लिए भी 1 मिनट कर दिया। अब देखें मॉर्फ का हमारा जो ऑप्शन है वो हमारा अनेबल हो गया, इसके ऊपर हमने क्लिक किया और यहाँ पे इसने हमें मॉर्फ की पहली इमेज दी, क्योंकि अभी सिलेक्ट के ऊपर हमारी दो ही इमेज है। अब जिस तरह इसके ऊपर स्लाइड से चेंज होती रहेगी, अब अगर हम लास्ट स्लाइड के ऊपर अगर हम मॉर्फ का ऑप्शन लगाते हैं तो हमारे पास वो सारी इमेजेस के, हमारे पास वो सारी इमेजेस हमें मॉर्फ में शो करेगा। लेकिन अभी हमारे पास एक इमेज है, हमने इसके ऊपर क्लिक किया कि भाई हमें इस इमेज को मूव करना है, इस इमेज के साथ कन्वर्ट करना है, सॉरी मूव नहीं, न्यू वाली इमेज को कन्वर्ट करना है इस इमेज से, इसके ऊपर हमने क्लिक किया, इसको ओके कर दिया। हम दोबारा यहाँ पे गए, इसका टाइम हमने 1 सेकंड किया था, इसको हमने कर दिया वही 0.2, ओके किया, इसको भी हमने कर दिया 0.02, ओके कर दिया, यहाँ से ओके कर दिया। अब देखें ये हमने एक इमेज आ गई, अच्छा उस इमेज का मैंने आई थिंक कैमरा मैंने सेट नहीं किया था, तो इस वजह से ये हो रहा है। अभी देखें एक चेंज हो रहा है, आप कह रहे हैं ब्लैक, क्योंकि तो जेपीजी की बात बात इमेजेस होती हैं तो इसी तरह होती है। हाँ अगर कोई आपके पास .sgv का जो हमारा आपका फॉर्मेट है, अगर आपका .sgv के फॉर्मेट में इमेज बनी हुई है तो वो बहुत अच्छे तरीके से मूव होती है। इस तरह आप ये देखें, ये मेरी, अब मैं इसको यहाँ पर आपको मूव करके बताता हूँ, इसको मॉर्फ करते हैं, ये हमारे मेरे पास .sgv की इमेज है, ये मैंने एज सेलेक्ट की, ये मैंने दूसरी सेलेक्ट कर दी, दूसरी को भी मैंने बिल्कुल उसी साइज में करके इसके ऊपर कर दिया, पहली इमेज में दोबारा गया, इसको मैंने 1.5 सेकंड कर दिया, इसका टाइम मैंने 0.0 कर दिया, 0.2 कर दिया, यहाँ पे जाने लगा मैंने इसको भी 0.2 कर दिया, इसको ओके कर दिया, यहाँ पे गया इसको भी मैंने कर दिया 1.5, इसको 1 सेकेंड, इसको भी 1 सेकेंड। अब देखिए जो मैं मॉर्फ में गया, अब देखिए मेरे पास तीनों इमेज अपने पास शुरू कर रहे हैं, क्या मुझे किससे किसको कन्वर्ट करना है।
मैं अभी लास्ट वाली स्लाइड, लास्ट वाले इमेज से मुझे इसको कवर करना है। मैंने इसके ऊपर क्लिक करके इसको ओके किया। अब ये आप देखें, अब ये कितना अच्छी लगी सर, ये मॉर्ग होगी कि हम बोलेंगे ये देखें, क्योंकि आपके पास ये कहलाती है पैसिटी स्टिक इमेजेस कहलाती हैं, जो आपको डॉट एस जी वी फॉर्मेट में बहुत अच्छी तरीके से आपको मिल रही है। वैसे ये बहुत ही कम मैं तो यूज़ करता हूँ मॉर्क वाला ऑप्शन। मॉर्क वाला ऑप्शन में ज़्यादातर कहीं और यूज़ करता हूँ, वो मैं आपको आगे बताऊँगा कि वो कहाँ यूज़ होता है और किस तरीके से हम उसको अच्छे तरीके से यूज़ कर सकते हैं। अब ये देखें, अब हम देखते हैं दोनों इमेजेस का जो मॉर्क यूज है, आपको मेरे ख्याल से दूसरा वाला ही ज़्यादा अच्छा लगेगा, क्योंकि पहला आपके पास जे पी जी होता है, डॉट पी एन जी फाइल में होता है, तो इस तरीके से ब्लैक आ जाता है शेड, लेकिन इसका देखें पूरा ब्लैक नहीं आता, आपकी स्टिक जो है पूरी मूव करता है। तो ये हमारा है मॉर्क का ऑप्शन, कि हम इस मॉर्क के ऑप्शन को किस तरह से यूज करते हैं। अब हम दोबारा सेकंड वाले एलिमेंट के ऊपर है, इसके ऊपर हमने क्लिक किया। अब ये जितने भी थे ये मैंने आपको सारे एडवांस टूल बताए हैं, लेकिन इनका इस्तेमाल करना वो मैं आपको, जो मैंने जिस तरह आपको बताया कि हमें लास्ट में हमें पूरा स्क्रिप्ट जो मेरे पास लिखा हुआ है कार वॉश का, या मेरे पास में दूसरा अच्छा सा स्क्रिप्ट आ जाएगा तो हम उसके ऊपर एक पूरी वीडियो क्रिएट कर देंगे कि किस तरह हमारे हमने ये सारे टूल्स किस तरह हमने यूज़ किए, और इंशाल्लाह हम उसके ऊपर उस लास्ट वीडियो के अंदर, जो हमारी लास्ट वीडियो हुई उसके अंदर हम जो है सारे टूल्स और सारे एलिमेंट्स हैं उसके अंदर मैं आपको इस तरह बताऊँगा एक आइडिया। ऐसा नहीं हो कि मैंने वो वीडियो बना तो ली, अब आप लोगों ने जो है आखिर तक जो है ना, जब तक आप वाइट बोर्ड पर वीडियोस बना रहे, सारे क्लाइंट को आप जो उसी फॉर्मेट के ऊपर वीडियोस बना के दे रहे हैं, बस कंटेंट चेंज किया, इमेज चेंज किया, और जो है टूल ऑप्शंस और मॉर्क मूविंग ड्रो सारे एनिमेट पाउज सारी सॉलिड और बैकवर्ड, और आपने सारे वही चीज़ रखी, बस आपने टेक्स्ट एलिमेंट आपने चेंज किया और आगे फॉरवर्ड कर दिया। नहीं, ज़रूरी नहीं है कि आप मेरे फॉर्मेट में चलें, आप अपनी क्रिएशन करें, नई क्रिएशन करें, क्योंकि उसके बगैर गुजारा नहीं है। ब्रांड मांगता है नई चीज़, एक चीज़ रोज रोज क्लाइंट नहीं मांगेगा। अच्छा, अब हमारे पास यहाँ से ये सारे ऑप्शन जो हमारे पास, ये जो ऊपर वाले थे सारे क्लियर हो गए। अब हमारे पास ये टेक्स्ट का, आपको टेक्स्ट रिप्लेस करना है जिस तरह मैंने आपको बताया था। यहाँ से आपने फॉर्म में गए, फॉन्ट आपने यहाँ से सेलेक्ट कर दिया कोई भी, उसको आपने इम्पोर्ट कर दिया। इम्पोर्ट करने के बाद आपके पास वो आ गया और यहाँ से आपने इसको चेंज कर दिया।